नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, रेलवे एनटीपीसी अभ्यर्थी के लिए बहुत बड़ी अपडेट आ गया है। जी हाँ दोस्तों, आरआरबी एनटीपीसी शिविर 2 के बाद कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट के लिए आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट में बहुत बड़ी अपडेट आ गया है। दोस्तों, आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट में कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट के लिए सिटी इंटीमेशन का जो लिंक है वो एक्टिवेट कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, उसके साथ साथ दोस्तों SC/ST कैंडिडेट का ट्रैवल अथॉरिटी जो पास है उसका भी लिंक यहाँ पे दोस्तों एक्टिवेट कर दिया है। तो इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल से बताएंगे कैसे आप अपना सिटी इंटीमेशन चेक करेंगे। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिएगा। और अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हो तो वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई देगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए कि मैं जैसे ही नया वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, मैं डिस्क्रिप्शन पे हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से जाके आप टेलीग्राम चैनल पे और टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप में आरआरबी रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है सबसे पहले आपको टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट मिल जाएगा। दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं अभी आरआरबी चेन्नई की ऑफिशियल वेबसाइट हूँ, जो आपका जोनल वेबसाइट है आपका आरआरबी एनटीपीसी का। तो जैसे आप इस वेबसाइट में जाएंगे आपको यहाँ पे दिखाई देगा, राइट हैंड साइड पे आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्लिक हियर टू डाउनलोड सिटी इंटीमेशन फ्री ट्रैवल अथॉरिटी फॉर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट स्किल टेस्ट लेवल 5 एंड लेवल 2। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक कीजिए दोस्तों, आपके सामने एक ऐसा पेज ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा, जहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ देके लॉगिन कीजिएगा तो आप अपना सिटी इंटीमेशन जो है चेक कर पाएंगे। यानी कि आपका कौन सा सिटी में आपका टाइपिंग टेस्ट है और कौन सा शिफ्ट में कौन सा डेट में आपका टाइपिंग टेस्ट है, आप यहाँ पे जगह चेक कर सकते हैं। वो भी दोस्तों, जिन सभी कैंडिडेट SC/ST कैंडिडेट है, वो कैंडिडेट आपका ट्रैवलिंग पास जो है वो भी यहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों आरआरबी चेन्नई की ऑफिशियल वेबसाइट में जिन सभी कैंडिडेट ने सिटी इंटीमेशन के लिए वेट कर रहा था उन सभी कैंडिडेट को यहाँ पे बहुत बड़ी अपडेट है। तो वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। और अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ऐसे ही पल पल के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।